देखो बच्चों, हमारा जेसीबी और मिनी डंपर ट्रक यहाँ पे है। चलो हम लोग दोनों को लेके चलते हैं बच्चों पहाड़ के नीचे। वाओ, चलो हम लोग डंपर ट्रक को भी लेके चलते हैं। भूम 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 भूम। वाह बच्चों, देखो हमारा डंपर ट्रक और जेसीबी, देखो बड़ा वाला जेसीबी तो भी यहाँ पे है बच्चों। वाह, बहुत सुंदर। और यहाँ पे देखो बच्चों, पहाड़ के ऊपर तो एक पुल बना हुआ है बच्चों, और यहाँ मेरा रेड कलर का डंपर ट्रक खड़ा है। बूम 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 बूम। ओ नो बच्चों, यहाँ पे देखो इधर से तो मोनेस्टर ट्रक आ गया है। चलो इसे हम लोग पीछे करते हैं बच्चों। वाह, मोनेस्टर ट्रक तो पीछे हो गया है। चलो अब हम लोग रेड कलर के डंपर ट्रक को लेके चलते हैं बच्चों। बूम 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 बूम। वाह, देखो अब हम लोग मोनेस्टर ट्रक को लेके चलते हैं। बूम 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 बूम। देखो बच्चों, हमारा मोनेस्टर ट्रक तो यहाँ पे आ गया है। चलो इसे हम लोग पहाड़ के नीचे लेके आते हैं बच्चों। वाह, बूम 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 बूम। देखो बच्चों, हमारा मोनेस्टर ट्रक भी नीचे आ चुका है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों, जल्दी जल्दी। वाह बच्चों, देखो हमारा मिनी डंपर ट्रक। वाह, चलो इस पे हम लोग अब मिट्टी लोड करते हैं। चलो बड़े वाला जेसीबी से हम लोग इस डंपर ट्रक पे जल्दी जल्दी मिट्टी लोड करते हैं बच्चों। वाह, चलो जेसीबी जल्दी जल्दी तुम मिट्टी लोड करो इस पे। वाह, चलो जल्दी जल्दी मिट्टी लोड कर रहा है बच्चों। वाह, देखो हमारा जेसीबी तो बहुत अच्छा है। देखो कितना जल्दी जल्दी मिट्टी लोड कर रहा है ये। वाह, हमारा जेसीबी बहुत बढ़िया है, और हमारा डंपर ट्रक भी बहुत बढ़िया है बच्चों। हमारा डंपर ट्रक यहाँ से मिट्टी लेके जाएगा। वाह, देखो हमारा डंपर ट्रक तो भर चुका है, बहुत बढ़िया। चलो एक बार और मिट्टी डालो जेसीबी। वाह, बहुत सुंदर। चलो हम लोग अब डंपर ट्रक को लेके चलते हैं इस पुल के नीचे से। भूम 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 भूम। देखो बच्चों, हमारा डंपर ट्रक तो यहाँ से चल गया मिट्टी लेके। और ये देखो मेरा बड़ा वाला डंपर ट्रक। चलो इसे भी लेके चलते हैं बच्चों हम लोग। वाह, बूम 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 बूम। देखो बच्चों, हमारा बड़ा वाला डंपर ट्रक भी यहाँ पे आ चुका है। चलो जेसीबी इस पे भी अब मिट्टी लोड करेंगे हम लोग। चलो जल्दी जल्दी इस पे मिट्टी लोड करो। वाह, देखो हमारा जेसीबी डंपर ट्रक पे मिट्टी लोड कर रहा है बच्चों। काफ़ी जल्दी जल्दी लोड कर रहा है तो। वाह, बहुत बढ़िया। चलो जल्दी जल्दी लोड करो मिट्टी तुम इस पे। हम लोगों को डंपर ट्रक को लेके यहाँ से जल्दी जाना है। वाह बच्चों, देखो हमारा डंपर ट्रक तो भर चुका है। चलो इसे लेके चलते हैं। बूम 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 बूम। चलो बच्चों, हमारा डंपर ट्रक तो यहाँ पहुँच गया है। आप लोग चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो बच्चों, और वीडियो को लाइक कर दो बच्चों।